दोस्तों आज हम बात करते हैं कान में हमेशा आवाज़ आने की समस्या यानी कि टिनिटस की बीमारी के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मैं नीमा बोरा वेलनेस योगा इंस्ट्रक्टर स्वागत करती हूँ आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल योग ही जीवन। जब व्यक्ति के एक कान में या दोनों कान में या दिमाग में सीटी बजने की आवाज़ आने लगती है या तेज हवाएं चलने की आवाज़ लगती है, जैसे साए साए या झंझना की आवाज़ से आने लगती है, तो दोस्तों जब कान में आवाज़ आने की समस्या होने लगती है तो उस व्यक्ति को बेचैनी सी महसूस होने लगती है और धीरे धीरे वह बहरापन आने लगता है। दोस्तों इस बीमारी को टिनिटस कहते हैं। यह बीमारी तेज ध्वनियों के संपर्क में या सिर की चोट है, कान में बहुत ज़्यादा मैल या दवा का दुष्प्रभाव के कारण भी होने लगता है। तो दोस्तों कई लोग बोलते हैं यह दिन में कम आवाज़ आने लगती है, रात को ज़्यादा, कोई बोलता है रात को ज़्यादा आता है तो दिन में कम, कोई लोग बोलते हैं 24 घंटे मेरे दिमाग में आवाज़ से आने लगती है, सनसनाहट से आने लगती है। तो बहुत परेशान में वो लोग रहते हैं, जिससे वो अपना कोई भी काम को मन लगा के नहीं कर सकते, क्योंकि उनका पूरा ध्यान जो है दिमाग पर ही रहता है। तो उन लोगों को दिन भर बिजी रहना चाहिए, कोई ना कोई काम करना चाहिए, अकेलापन में उनको नहीं रहना चाहिए, क्योंकि उनका पूरा ध्यान जो है दिमाग पर ही लगा रहता है। तो दोस्तों आज मैं इस बीमारी के लिए कुछ एक्यूप्रेशर और घरेलू उपचार और एक योग क्रिया बता के दिखाती हूँ, जिससे ये बीमारी 15 से 20 दिन में आपको वर्षों का ये बीमारी ठीक हो सकती है। तो इसका एक्यूप्रेशर है हमारे हाथ में कहाँ पर है, लिटिल अंगुली है, रिंग फिंगर, और इस अंगुली और लिटिल अंगुली के बीच का जो भाग होता है आप देख लीजिए, बीच का ये वाला भाग जो होता है, इसको सुबह शाम खाना खाने के 1 घंटा पहले 5 मिनट तक इस तरह दबाना है। इससे हमारा कान की जो भी समस्या है, कान का बहना, कान का दर्द और आवाज़ आना, घंटी जैसी सुनाई देना, जो भी प्रॉब्लम है, अगर इसको सुबह शाम डेली खाना खाने के आधा घंटा दबाए इस पॉइंट को, तो इस तरह दोनों हाथों में इसको दबाना है 5 मिनट तक, 2 टाइम। इस हाथ का भी ऐसे दबाना है। तो पेन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इस तरह आप ऐसे करके नीचे रख दीजिए, आप हाथ को रिलैक्स होके इस तरह नीचे रखा और 5 मिनट तक इसको आपने यहाँ पे दबा दिया। तो इससे हमारा बहुत कान की समस्या में बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। जिनको दर्द है उनका 5 मिनट में ही दर्द जो है उसमें आपको आराम मिल जाएगा। तो इसको करिए। इसके बाद आपको मैं एक योगा बताती हूँ। इसके लिए इसको कैसे करना है, लंबी सांस लेना है और सांस को जो है हमें मुंह के अंदर रख देना है कुछ देर के लिए, और मुंह के अंदर रखने के बाद हमें, जैसे हम पानी अंदर लेते हैं इस तरह करते हैं, ऐसे गालों से कान की तरफ हमें प्रेशर देना है, जिससे कान के जो बंद कान है हमारे वो इससे बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएंगे। तो किस तरह करना है एक बार देख लीजिए। फिर हमको मुंह के अंदर ही सांस को अंदर निगल लेना है, यानी कि मुंह खोलना नहीं है। सांस निगलने के बाद फिर हमें मुंह खोलना है। तो एक बार ढंग से देख लीजिए कैसे करना है। जितनी देर आप रोक सकते हैं उससे हमारे सारे प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी। डार्क सर्कल और जो झुर्रियाँ फेस पर आई हैं, वो कान की समस्या, आँख की समस्या, तो किस तरह करना है आप एक बार देख सकते हैं।
लंबी सांस लिया, सांस को अंदर ही निगल दिया। तो इसको आप 5 बार 10 बार डेली का करेंगे, सुबह और शाम। इससे भी आपका बहुत इसमें फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों मैं एक आपको घरेलू उपचार बताती हूँ, इसका जो रामबाण उपचार है। तो आपको क्या करना है, छोटी इलायची हो गया, दालचीनी और तेज पत्ता, तीनों को बराबर मात्रा में तो पीस लेना, ग्राइंड करना है, पाउडर बना लेना उसका, एकदम बारीक पाउडर बना लिया। पाउडर बनाने के बाद 1 से 4 चुटकी, चुटकी भर आएगा आपका, 4 चुटकी और 1 चम्मच शहद में मिला के सुबह नाश्ते से आधा घंटा पहले डेली का लेना है। इसको शहद के साथ मिला के, 1 चम्मच शहद के साथ मिला लिया और नाश्ते से आधा घंटा पहले डेली लेने से और ये कान की समस्या और ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों एक मैं ईयर ड्रॉप बताती हूँ जो घरेलू उससे बना सकते हैं आप, बहुत ही अच्छा ड्रॉप है वो। और 1 से 2 इंच अदरक का टुकड़ा और 1 से 2 इंच प्याज का टुकड़ा, इन दोनों को कूट लेना है, यानी कि कूट के उसका रस निकाल लेना है। रस निकाल के एक सूती कपड़े में हमने छान लिया और छान के उसको बहुत ही, मतलब उसमें कुछ भी कचरा ना आए, बहुत बारीक कपड़े में छान के तो उसको हल्का सा गैस में गरम कर ले, एकदम हल्का, उसकी जो तासीर मर जाती है, हल्का गरम करा, हल्का सा एकदम गुनगुना, एकदम बहुत ही हल्का गरम जो है, 2 बूंद अपना, अगर दोनों कानों में है तो दोनों कानों में डालिए, अगर एक कान में है तो एक कान में ही डालिए। तो 2-2 बूंद आपको सुबह शाम ये डालना है। आप देखिए आपके कान की समस्या 20 से 25 दिन में, पुरानी समस्या ठीक हो जाएगी। जो भी समस्या, अगर आपको डॉक्टर ने बोला है ऑपरेशन करने के लिए, तो आप देखिए 20-25 दिन में ही आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो को हम यहीं पर ही विराम देते हैं। अगर दोस्तों मेरे चैनल पर आप पहली बार जुड़े हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट और शेयर कीजिए। कमेंट्स बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। धन्यवाद।